अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अली कंबो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जिस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग या रिव्यू करने जा रहे हैं वो है G613। लाइट स्पीड है, वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड है, लॉजिटेक की बेस्ट प्रोडक्ट है फॉर गेमिंग पॉइंट ऑफ व्यू। मुझे इसलिए ज़्यादा पसंद है कि इसकी वॉइस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर आपको मिलेगा क्या। मेन कलर बॉक्स के अंदर आपको एक ब्लैक बॉक्स मिलेगा, ठीक है, और वो थोड़ा हार्डबोर्ड के साथ होगा और उसके अंदर आपको ये खूबसूरत तरीके से लेमिनेटेड लिपटा हुआ कीबोर्ड और उसके साथ ये मोबाइल डिवाइस स्टैंड भी आपको मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं इसमें क्या। यस, आपको ये कीबोर्ड एक्सटेंशन USB एक्सटेंशन मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद आपको फॉर एग्ज़ाम्पल उसमें थोड़े इन्वेलप्स वगैरह चीज़ें होती हैं, वो हम एक साइड पे करते हैं और अब इसको रिव्यू करना शुरू करते हैं। जो सबसे पहला इसका मज़ा होता है वो होता है फीलिंग सेटिस्फैक्शन, तो वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। ये चीज़ यस, तो कैसा लगा आपको? क्योंकि ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है और इसका साउंड आप देखेंगे तो इसमें रोमर जी टेक्टाइल स्विचेस यूज़ हुए हैं जो कि द बेस्ट क्वाइट प्रिसाइज और मैकेनिकल परफॉर्मेंस के साथ होते हैं, ठीक है। इसमें अगर आप करो तो 70 मिलियन कीज़ प्रेस आप कर सकते हैं। इस लेवल का इसका कंफर्टेबल रिस्ट आपका रेस्ट आपको इसके साथ मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा अगर इसकी बैक साइड पे हम देखते हैं करके तो आपको जो बैटरी डोर है वो यहाँ पे मिलेगा। ये आप इसका जो बैटरी प्रोटेक्टर है इसको रिमूव करेंगे तो अब आपकी बैटरीज इन यूज़ हो जाएंगी। ये इसकी आप अगर खोलेंगे तो यहाँ पर आपको बैटरीज प्लस आपको जो डोंगल भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी, क्योंकि ये कीबोर्ड ब्लूटूथ प्लस वायरलेस डोंगल के साथ है जी। अब इसमें अगर हम आपको बताएं तो ये ब्लूटूथ और जो इनका लाइट स्पीड एक स्पेशल टेक्नोलॉजी है लॉजिटेक की, वो आपको मिल जाएगा। गेमिंग स्विच मोड है इसका, उससे ये हो जाएगा कि आप अगर गेमिंग खेलने लगेंगे तो बाकी कीज़ ऑफ हो जाएंगी ताकि आपको डिस्टर्बेंस ना हो। और आपकी साइड पे जो आपको 6 प्रोग्रामेबल G कीज़ मिल जाती हैं, इसमें आप बहुत सारी चीज़ें उनको असाइन कर सकते हैं, बहुत सारे फीचर्स असाइन कर सकते हैं। ये मीडिया कीज़ हैं जहाँ से आप साउंड ऊपर नीचे कर सकते हैं, मीडिया में आगे पीछे दाएं बाएं जो भी आप सारा इसके थ्रू आप कर सकते हैं। द बेस्ट थिंग इज़ कि पूरा एज अ ग्रेट पैकेज है और आपको हर किस्म की फैसिलिटीज़ पे मिल जाती है। दोस्तों अब हम आपको टाइपिंग टेस्ट इसका देते हैं। इस टाइपिंग टेस्ट में आप देखेंगे कि इस कीज़ का साउंड कितना मज़े का होता है। ये साउंड आपने पिछले दौर में मैकेनिकल साउंड काफ़ी ओल्ड आपकी यूज़ करते होंगे तो वहाँ पे आपको ये साउंड मिलता होगा, लेकिन ये बहुत सेटिस्फाइंग साउंड होता है जब व्हेन यू आर प्लेइंग गेम्स, व्हेन यू आर टाइपिंग समथिंग, ये आपको एक सेल्फ सेटिस्फैक्ट्री देता है। तो मुझे तो बहरहाल पूरे पैकेज के तौर पे ये कीबोर्ड बहुत पसंद आया। सो लॉजिटेक एक्सलेंट कीबोर्ड है। आप इसको दराज पे ऑर्डर कर सकते हैं, आप इसको वेबसाइट्स पे जाके ऑर्डर कर सकते हैं, आप इसको जाके मार्केट्स के अंदर भी जाके जितनी भी IT की मार्केट्स हैं वहाँ से बाय कर सकते हैं। सो थैंक यू वेरी मच। आज का शो आपको कैसा लगा? जैसा अगर हो तो इसमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और नेक्स्ट हमें किस प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करनी चाहिए ये भी ज़रूर बताइएगा। और बाकी मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट किसी प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ या किसी व्लॉग के साथ। थैंक यू वेरी मच।